Okay, so Amit, let's proceed ahead with technical snap of industrial engineering. Yes, and we are going for this Bihar Public Service Commission assistant professor post. So Amit, industrial engineering is very broad subject. Aap kis subject mein comfortable hain? Sir, I am very much comfortable in operation research because I used to take classes at my college level also, sir. Good. At my institute. Okay. So Amit, let me ask you, what is the difference between operational research and operation management? Sir, operation research is something that in this we are going to find out the best way for doing a work. Because sir, suppose we have a problem and we have a lot of solution in that for solving a problem. So what are the best way for doing that particular work, that comes under operation research. But once we select the process that yes, we are going by this way, by this process, so the management, how we are going to manage the resources in that particular process, that which we are select by the process of operation research, that comes under management. Management is something that managing the resources, and research is something that we have to find out the best way to doing a work. Okay, can you give some example of operation research and operation management topics? Sir, operation research example we have, suppose sir, this is suppose sir, a normal example that a student wake up early in the morning at his hostel. नहीं नहीं आप मेरे को बताइए ये जो linear programming है ये किस चीज का example है, operation research का या operation management का? This is the example of operational research. Transportation and assignment. Sir, this is operation management. So, क्या difference है दोनों में? Sir, in operation research, in simplest program, in linear programming, we will going to find out the best way for how we can optimize our resources. But in case of transportation and assignment, we are assigning actual work, means how much amount that should be went to that particular factory. So this will comes under transportation. We okay, find the best way. एक objective function होता है operation research में. Yes sir. क्या होता है objective function? Sir, objective function is according to the forms, जो भी हमारे forms हैं वो जो भी either it objective function will use to maximize its profit or reduce its cost, means the main objective of the form is the objective that will contains under objective function. It consists of various variables on which the which has to be optimized by the अच्छा अगर मैं आपको कोई एलपीपी दे दूं, अगर मैं आपको कोई लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम दे दूं, उसमें इनइक्वालिटीज होती हैं। यस सर। क्या शो करती हैं इनइक्वालिटीज? सर, इनइक्वालिटीज शो करती है सर, वो कंस्ट्रेंट बताते हैं कि सपोज दैट सर, कैन आई सर एक्सप्लेन बाय एन एग्जांपल? यस। लाइक दैट सर, इफ अगर कोई मैन्युफैक्चरर है, वो सपोज दैट सर, वो टेबल और चेयर बना रहा है, तो टेबल एंड चेयर बनाने के लिए सर, उसके लिए जो जो उसको रिसोर्सेज रिक्वायर्ड है, सपोज दैट कि उसके पास जो लकड़ी का जो लकड़ी रिक्वायरमेंट है, तो अगर वो टेबल बना रहा है चार और लकड़ी चेयर बना रही है पांच, चेयर बना रहा है पांच, तो दो चार चेयर और चार टेबल बनाने के लिए जो लकड़ी का जो रिक्वायरमेंट है वो सर उसको मीट करना चाहिए, कि चार चेयर और चार टेबल बनाने के लिए अगर वो एक्स वन अमाउंट बना रहा है और एक्स टू टेबल बना रहा है, तो जो भी सर उसका रिक्वायरमेंट होगा वो लेस देन आर इक्वल टू, मतलब वो रिसोर्स को बताता है कि उस पर्टिकुलर काम मेरे को एक लेस देन का एग्जांपल दो और एक ग्रेटर देन इक्वल टू का दो। सर सपोज दैट मतलब सर एग्जांपल कंस्ट्रेंट का अगर लेस देन इक्वल टू है और एक में ग्रेटर देन इक्वल टू है, तो किस तरह का केस बनेगा? सर दैट विल बी, अगर हम उसको ग्राफिकल मेथड से सॉल्व करेंगे सर, देन इट मे बी अ पॉसिबिलिटी दैट वी आर नॉट गोइंग टू गेट एनी फिजिबल रीजन सर। मैं आपसे कंस्ट्रेंट पूछ रहा हूँ बस, कि अगर मैं बोल दूं कि दिस इज ग्रेटर देन इक्वल टू 4, तो इसका मतलब क्या हुआ? कोई एग्जांपल देके बताओ। सर लाइक
जो सर लाइक अगर सॉरी सर ये डीजेनरेसी का नाम सुना है क्या आपने? यस सर। क्या होती है ये? सर डीजेनरेसी अगर हमारे सिंप्लेक्स प्रॉब्लम में अगर मोर देन वन बेसिक वेरिएबल जो है सर वो दैट बिकम इक्वल टू जीरो दैट देन दैट प्रॉब्लम विल गोइंग टू क्रिएट इन नेक्स्ट स्टेप डीजेनरेसी सर। नेक्स्ट इटरेशन में वो डीजेनरेसी क्रिएट करेगा सर। आर्टिफिशियल वेरिएबल्स का कोई सिग्निफिकेंस बताइए सर। आर्टिफिशियल वेरिएबल सर बेसिकली हमारा यूज किया जाता है कि जो हम सिंप्लेक्स प्रॉब्लम को डिजाइन करते हैं तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स नहीं बन पाती है। जो स्लैक वेरिएबल एंड सरप्लस वेरिएबल हम ऐड करते हैं देन आफ्टर एडिंग दैट वी आर नॉट गोइंग टू ऑब्टेन द आइडेंटिटी मैट्रिक्स। सो फॉर्मिंग एन आइडेंटिटी मैट्रिक्स इन केस ऑफ सिंप्लेक्स प्रॉब्लम वी हैव टू इंट्रोड्यूस एन आर्टिफिशियल वेरिएबल सो दैट वी कैन एबल टू सॉल्व द प्रॉब्लम। सरप्लस वेरिएबल का क्या सिग्निफिकेंस है? सरप्लस वेरिएबल इज दैट वेरिएबल जो कि हमारे पास जैसे सर द कंस्ट्रेंट विच आर लेस देन आर इक्वल टू जीरो देन वी हैव टू ऐड समथिंग इन द राइट हैंड साइड सो दैट कम्स अंडर सरप्लस वेरिएबल एंड स्लैक वेरिएबल दैट वी हैव टू रिड्यूस सो दैट वी आर गेट द इक्वालिटी कंस्ट्रेंट सो दैट इज स्लैक वेरिएबल्स। अच्छा अमित मेरे को ये बताइए ये अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होती है? अपॉर्चुनिटी कॉस्ट सॉरी सर आई डोंट नो। वोगल अप्रोक्सीमेशन मेथड सुना है आपने? यस सर। क्या ये सबसे ऑप्टिमम मेथड होता है? सर बेस्ट फीजिबल सॉल्यूशन हमको प्रोवाइड करता है सर सिंप्लेक्स प्रॉब्लम के लिए वोगल अप्रोक्सीमेशन मेथड एंड आफ्टर दैट वी हैव टू वेंट अदर मेथड सो दैट वी आर गोइंग टू गेट दैट कि आइदर हमारा जो वोगल्स अप्रोक्सीमेशन जो सॉल्यूशन मिला है वो हमारा ऑप्टिमम है कि नहीं देन वी विल मूव फॉरवर्ड इन मोदी मेथड सर। उस फिर हम उससे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट मैट्रिक्स डेवलप करते हैं एंड देन वी आर गोइंग टू फाइंड द बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशंस। आपने एबीसी एनालिसिस सुना होगा? यस सर। घर में कौन सी आइटम ए होती है, कौन सी बी होती है, कौन सी सी होती है? सर इन हाउसहोल्ड सर सर बेसिकली सर डेली कैन आई मतलब किस कॉन्टेक्स्ट में सर हमको ये बताना है? एबीसी एनालिसिस किस लिए होता है यूज? सर एबीसी एनालिसिस इज यूज्ड फॉर इन्वेंटरी कंट्रोल सर कि हमारे पास ऑन हैंड इन्वेंटरी मिनिमम से मिनिमम रहे सो दैट वी कैन मैक्सिमाइज आवर। ए क्या चीज है, बी क्या चीज है, सी क्या चीज है? सर ए हमारी वो जिससे उसमें सर जो हाईली कॉस्टली मटेरियल्स हैं दे कम्स अंडर ए कैटेगरी यूजेस वैल्यू के अकॉर्डिंग देन और सी जो सबसे कम है देन इट विल कम अंडर बी कैटेगरी और जो सबसे कम है देन दे विल कम अंडर सी कैटेगरी लाइक दैट सर। इन केस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री जो नट बोल्ट्स हमारे होते हैं दे विल कम्स अंडर सी कैटेगरी एंड लाइक दैट। आप घर में जो आइटम्स उनको तो कैटेगराइज कर सकते हैं ना एबीसी में? जो घर में ज्वेलरी है वो कौन सी आइटम हो गई? सर दे विल कम्स अंडर ए कैटेगरी। और ये सी कैटेगरी और बी के हुआ बताओ? सर सी कैटेगरी में हमारे ये डेली यूज जैसे मसाले हो गए, नमक हो गया, आटा हो गया, ये दैट that will come under C category and B category में सर जैसे TV हो गया, AC हो गया, they all comes under B category। अच्छा ये आप अमित ये जो forecasting techniques हैं इनके बारे में कुछ बता सकते हैं? Yes sir, forecasting technique is very much important because of it is used in various types of things. Like if you want to introduce GIT then forecasting should be very efficient. If we want to introduce lean manufacturing, any type of or कोई भी inventory control भी सर अगर हम करना है manufacturing industry है तो उसके लिए forecasting जरूरी है। Actually it gives a projection of the upcoming demands कि हम जो particular product बना रहे हैं उसकी upcoming season में demands क्या आने वाली हैं that has been done by forecasting techniques. It is basically okay. of two types. ओके अमित लेट मी गिव यू द फीडबैक नाउ। अमित इस तरीके से वो क्वेश्चन आपसे पूछेंगे और भी लगाइए काफी। ऑपरेशन रिसर्च ऑपरेशन मैनेजमेंट का आपका जो आंसर है ना वो गलत था, वो सही नहीं है। ऑपरेशन मैनेजमेंट जो होता है ना वो बेसिकली मैनेजमेंट टूल्स एंड टेक्निक्स यूज होती हैं, थ्योरेटिकल टूल्स जैसे साइंटिफिक मैनेजमेंट मेथड या आपके जो कोऑर्डिनेशन है, आपका कोलेबोरेशन है, ये मैनेजमेंट थ्योरेटिकल टेक्निक्स हैं। ऑपरेशन रिसर्च स्टैटिस्टिकल एंड मैथमेटिकल टूल्स होते हैं।
जितना भी आपने पढ़ा हुआ वो ऑपरेशन रिसर्च ही पढ़ा है आपने, जैसे सीक्वेंस एंड शेड्यूलिंग, ट्रांसपोर्टेशन, असाइनमेंट, फोरकास्टिंग, क्वींग और लीनियर प्रोग्रामिंग, वो सारे का सारा ऑपरेशन रिसर्च है। ऑपरेशन मैनेजमेंट कुछ नहीं है उसमें। ऑपरेशन मैनेजमेंट इज अ मैनेजमेंट टूल्स, मैनेजमेंट टेक्निक्स, नॉर्मली 20 स्कूल में पढ़ते हैं। जैसे आप मार्केटिंग स्ट्रेटजीज, सेल्स एंड मार्केटिंग, वो सारी आपने कर ली, वो है बेसिकली ऑपरेशन मैनेजमेंट, राइट। तो इन दोनों में डिफरेंस है। और बाकी लेस देन इक्वल टू, ग्रेटर देन इक्वल टू का एग्जांपल है कि अगर तुम बोल रहे हो कि मैं मैक्सिमम 4 टेबल बनाने हैं, तो टोटल नंबर ऑफ टेबल लेस देन इक्वल टू 4, मिनिमम 2 कुर्सी चाहिए, टोटल नंबर ऑफ कुर्सी शुड बी ग्रेटर देन 2, ऐसे एग्जांपल बनता है उसका। आर्टिफिशियल वेरिएबल का मतलब होता है कि इनिशियल फिजिबल सॉल्यूशन मिल जाए तुम्हें फॉर दिस थिंग, वो होता है उसका पर्पज।